Apana karama, punya yoga mana boleh.
on to him, Gajendra, Tadvat, in that way, Artham, who was very depressed because of being attacked with a crocodile, Upalabdha, understanding, Jagat Nivashaha, the Lord, who exists everywhere, Stotram, the prayer, Nishambya, hearing, Dhamajayini, the denizens of the heavenly planet, Saha, with Samstuvadivihi, who were offering their prayers also, Chandomayena, with the speed he desired, Garudena, by Garuda, Samukhyamanaha, be carried, Chakra, carrying his disc, Ayudaha, and other weapons, like the glove. Abhyagamat arrived, Ashu, immediately, Yataha, well, Gajendraha, the king of the elephants, Gajendra was situated. After understanding the awkward condition of Gajendra, who had offered his prayers, the Supreme Personality of Godhead, Hari, who lives everywhere, appeared with the demigods, who were offering prayers to him, carrying his disc and other weapons. He appeared there on the back of his carrier Garuda with great speed, according to his desire, thus appeared before Gajendra. Gajendra had been forcefully captured by the crocodile in the water and was feeling acute pain. But when he saw that Narayan, wielding his disc, was coming in the sky on the back of Garuda, he immediately took a lotus flower in his trunk. And with great difficulty, due to his painful condition, he uttered the following words: O my Lord, Narayan, Master of the Universe, the Supreme Personality of Godhead, I offer my respectful obeisances unto you. गजेंद्र जो कि पानी के अंदर थी, उन्हें एक मगरमच्छ ने पकड़ने के कारण बहुत ज्यादा दर्द हो रही थी। बट फिर भी जब उन्होंने भगवान नारायण को देखा अपने चक्र लेके आते हुए और गरुड़ के ऊपर सवार करते हुए, जैसे पहुंचे थे आकाश मार्ग से, तो तुरंत गजेंद्र ने एक उसी तालाब के अंदर एक कमल की पुष्प को अपने ट्रंक से उठा के, वैसे तो उनको बहुत कठिनाई हो रही थी, बहुत दर्ददायक परिस्थिति थी, तब भी वो अपने ट्रंक से उठा के भगवान को समर्पित करते हुए इस प्रकार से प्रार्थना की: हे भगवान नारायण, सारा ब्रह्मांड का स्वामी, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। The king of the elephants was so very eager to see the Supreme Personality of Godhead that when he saw the Lord coming in the sky, with great pain and a feeble voice, he offered respect to the Lord. So, Gajendra, who was the Purna Purusha Bhagavan, was so eager to see कि जैसा उन्होंने देखा भगवान की आगमन आकाश मार्ग से, वो बहुत दर्द सहनते हुए, जब बहुत दर्द होता है, हमारा आवाज भी बहुत पतला हो जाता है,
वैसा आवाज में भगवान को अपने नमस्कार कर रहे थे. A devotee does not consider a dangerous position to be dangerous, but in such a dangerous position he can fervently pray to the Lord in great ecstasy. एक भक्त किसी भी प्रकार का विषम परिस्थिति को विषम नहीं मानते हैं, क्योंकि उस प्रकार का विषम परिस्थिति में हम भगवान को नम्रता पूर्वक बहुत अच्छा से प्रार्थना कर सकते हैं. And यहाँ पे प्रभुपाद इन ग्रेट एक्सटेसी बहुत आनंद की अवस्था में भगवान प्रार्थना कर सकते. The devotee regards danger as a good opportunity. तत्ते अनुकंपा सुसमिक्षमानः. इसलिए एक भक्त अपने ऊपर आया हुआ कष्टों को या विपत्तियों को एक बहुत बड़ा मौका की तरह देखते हैं. When a devotee is in great danger, he sees the danger to be the great mercy of the Lord because it is an opportunity to think of the Lord very sincerely and with undiverted attention. जब एक भक्त के जीवन में किसी भी प्रकार का विषम परिस्थिति सामने आती है तो वो उस प्रकार के विषम परिस्थिति को भगवान की असीम कृपा के रूप में देखते हैं और एक बहुत बड़ा मौका के रूप में उसे देखते हैं, जिसकी जिस मौका पे वो भगवान का ध्यान अविरल रूप से सिंसियरली कर सकते हैं. सत्येन कंपा सुसुभिक्षमानो गुंजाने ये वाक्कृतम विपाकम. He does not accuse the Supreme Personality of Godhead for having let his devotee fall into such a dangerous condition. वो कभी भी भगवान को दोष नहीं देते हैं कि किस लिए भगवान ने उन्हें इस प्रकार का विषम परिस्थिति में डाल दिया था. Rather, he considers the dangerous condition to be due to his past mistreats and takes it as an opportunity to pray to the Lord and offer thanks for having been given such an opportunity. बल्कि वो उस प्रकार के विषम परिस्थितियों को अपने पूर्व कर्मों की फल के स्वरूप फल के रूप में वो स्वीकार करते हैं, इसलिए वो एक मौका के रूप में स्वीकार करके भगवान से प्रार्थना करते हैं और भगवान को धन्यवाद देते हैं इस प्रकार का मौका प्रदान करने के लिए. When a devotee lives in this way, his salvation is going back home, back to God, it is guaranteed. जब कोई भक्त इस प्रकार से जीते हैं उनकी मुक्ति और उनको भगवत धाम जाने का रस जाने का जो कार्य है तो वो भी निश्चित हो जाता है. We can see this to be true from the example of Gajendra, who anxiously prayed to the Lord and thus received an immediate chance to return home back to God. हम इस प्रकार का गजेंद्र की केस में हम देख सकते हैं, जिन्होंने इस प्रकार से बिल्कुल आतुरता से भगवान को प्रार्थना किया और भगवान की असीम कृपा का पात्र बने और इस प्रकार से भगवत धाम तुरंत ही लौटने का उनको मौका प्राप्त हुआ. ओम अज्ञान ते विदंतस्य ज्ञानानि विशलाभ्य अक्षुरवंदनितं मे तस्मै श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं मे हृदये स्वयं वंदेहं श्रीगुरुं श्रीकृतपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं सागरजातं सहगणरघुनाथं साद्वैतं सावरूपं हरिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च हे कृष्णकरुणासिन्धो हे नवनोजरक्षते गोपेश गोपिकान्तराधाकान्त सप्तकाञ्चन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिभ्ये वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च उपासिन्दुभ्येव पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वासुदेव गौड़ भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनाय नमस्ते सरस्वतीदेवे गौरवाणी प्रचारे ते विशेष धन्यवाद.
जिसे यहाँ पे बता रहे प्रभुपाद जी स्टार्टिंग में ही, गजेंद्र बहुत आतुर थे भगवान का दर्शन करने के लिए, और इसलिए वो जब भगवान को दर्शन किया, भगवान का दर्शन किया आकाश मार्ग में आते हुए भगवान का दर्शन किया, बहुत ही दर्ददायक परिस्थिति होने के बावजूद भी वो भगवान को अपनी ओर से भगवान की सेवा करने का प्रयास कर रहे थे। कम से कम एक पुष्प को तो उन्होंने उठा के भगवान को देने का प्रयास कर रहे। इस प्रकार से जब तक हमारे अंदर इस प्रकार का आशा भगवान का दर्शन करने का या भगवान को प्राप्त करने की या भगवान को देखने का ये भगवदम जानने का आशा नहीं रहता है, तब तक जिस प्रकार का परिस्थितियों में गजेंद्र थी उस प्रकार का परिस्थितियों में भी अपने जिस प्रकार गजेंद्र ने अपने सेवा जारी रख पा रहे हैं उस प्रकार से अपने सेवा को जारी रख पाना बहुत मुश्किल है। वो ईगरनेस होनी चाहिए, जिस प्रकार का ईगरनेस इस गजेंद्र में था, है ना। क्योंकि वैसे इच्छा ही नहीं तो जब हम करेंगे भी तब भी फिर इतना मन नहीं लगता है, एंड जब परिस्थिति भी विषम हो जाती है उसके ऊपर से देन फिर उस कंटिन्यू करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए बताया जाता है कि इस प्रकार का ईगरनेस होनी चाहिए, कम से कम इच्छा होनी चाहिए। इसलिए प्रभुपाद जी कहते थे कि भक्त लोग भगवतम इसलिए नहीं जा पाते कि उनकी उनकी इच्छा ही नहीं जाने का, भगवतम इसलिए नहीं जा पाते क्योंकि इच्छा ही नहीं है। इच्छा होगा तो जा सकते हैं, इच्छा भी नहीं है तो फिर क्यों भगवान ले जाएंगे। हमें भी जो अगर कोई बिना इच्छा का बिना किसी प्रकार का उस प्रकार के ईगरनेस के बिना अगर कोई भी किसी प्रकार का कुछ करते हैं तो हम ही खुद परेशान हो जाते हैं, है ना। जैसे उदाहरण के लिए अगर आपको मान लीजिए कि आप प्रसाद खाने बैठे हो और कोई भक्त सेवा कर रहे हैं बट उनका मन तो प्रसाद सेवा में नहीं लग रहा था, वो बिल्कुल आधा अधूरा हृदय से वो दे रहे थे, आपने उनको मुख में देख लिया कि अच्छा ये बिल्कुल आधा अधूरा हृदय से दे रहे हैं, मन नहीं लग रहा और वैसे वैसे ही दे रहे हैं, देन फिर आप खुद ही कह सकते आप बैठ जाइए मैं सर्व कर दूंगा, क्योंकि हमें ही मन नहीं लगता है उस प्रकार का सेवा स्वीकार करने में, आधा अधूरा हृदय के साथ सेवा स्वीकार करने में। इसलिए अगर हमारे केस में ऐसे तो भगवान के केस में फिर और भी होगा, भगवान स्टैंडर्ड ही अलग है। तो इसलिए यहाँ पे भी गजेंद्र उस प्रकार का ईगरनेस के साथ ही सेवा कर पाया, अपने सेवा को जारी रख पाए, उसी प्रकार की ईगरनेस हमारी अंदर भी होनी चाहिए ताकि हम भी किसी भी प्रकार की परिस्थितियों में अपना सेवा को जारी रख सकते हैं। जब ईगरनेस होता है तब क्या होता है कि तब हम सेवा को या इस प्रकार का कोई भी परिस्थिति को जिस परिस्थिति की वजह से हमें भगवान का ध्यान करने का भगवान को प्रणाम करने का भगवान को देखने का जो भी परिस्थिति हो उस परिस्थिति की वजह से आपको वो चीज़ मिल रहे हैं देन उस परिस्थिति के प्रति आप ग्रेटफुल रहेंगे, एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखेंगे ना, क्योंकि उस परिस्थिति की वजह से जो जो आप चाह रहे हैं तो वो मिल जा रहा है। इस
चाह रहे वो मिल जा रही, इसलिए उस परिस्थिति के प्रति आप ग्रेटफुल रहेंगे। तो ये सारे इसलिए हो पा रहे, पहले आशा है, इच्छा है, ईगरनेस है, तभी ये सारा कुछ हो पा रहा है। एंड जब इस प्रकार की इच्छा नहीं है तब क्या होता है कि अपॉर्चुनिटी की तरह देखेंगे नहीं, वो ग्रैटिट्यूड नहीं रहता। जैसा लास्ट टाइम हम एक बार सुन रहे, किसी को प्रवचन सुन रहे थे, उसमें बता रहे थे, ओनली अ ग्रेटफुल हार्ट कैन एक्ट एज द मीडियम टू कंटेन द नॉलेज ऑफ द एब्सोल्यूट ट्रुथ। तो भगवान के विषय में ज्ञान को ग्रहण या धारण करने की शक्ति केवल एक कृतज्ञ हृदय में ही रहेगा। जिस व्यक्ति के हृदय में कृतज्ञता है ही नहीं, तो फिर वैसा व्यक्ति केवल कभी भी वो भगवान के विषय में ज्ञान को धारण नहीं कर सकते हैं। क्योंकि आप देखिए, कौन कृतज्ञ नहीं रह सकते हैं? जो ईर्ष्यालु व्यक्ति है, तो ईर्ष्यालु व्यक्ति वो कृतज्ञ नहीं रह। देखिए कैसे लिंक बन रहा है। एंड भागवत में क्या कहा गया है, दूसरा श्लोक में फर्स्ट कैंटो का, धर्म प्रोचित कई तबत्र परमो निर्मत्सराणाम सखा। धर्म प्रोचित कई तबत्र परमो निर्मत्सराणाम सखा, उसमें यही बताया गया है कि भागवतम पढ़ने का या समझने का क्षमता किनको होगी, जो निर्मत्सर है, जो ईर्ष्या रहे थे, तो उन्हीं को भागवतम पढ़ने का समझने की क्षमता होगी। और जो ईर्ष्या रहे थे वही कृतज्ञ रह पाएगा। जो कृतज्ञ हैं वही जो समझ में आ रहे उन चीजों को ग्रहण करके रख पाएगा। और ग्रहण करके रखने का मतलब यह है कि क्योंकि जब लोगों को लगता है कि अच्छा हम पढ़ रहे हैं, हम सीख जा रहे हैं, हम सीख जा रहे हैं, हमें याद हो जा रहे, तो इसका मतलब हम ग्रहण कर लिया। तो निर्मत्सर ये सारा कुछ जो बातें बता रहे, इसका मतलब ये सारा लागू नहीं हो रहा फिर हमारे पे। और कृतज्ञता ये सब कुछ जो बता रहे कंडीशन, फिर इसका मतलब सारा लागू नहीं हो रहा। तो फिर हम तो पढ़ के सीख जा रहे हो, याद भी हो जा रहे, और प्रोपर्टी तात्पर्य भी दिया गया है ऊपर से। बट इसका मतलब ये है कि ग्रहण करने का मतलब है, धारण करने का मतलब ये है कि वो ज्ञान काम में नहीं आएगी, काम का नहीं होगा ज्ञान। जिस समय आपको उस ज्ञान का प्रयोग करनी चाहिए, आपको समझ में नहीं आएगी कि वो ज्ञान किस प्रकार से प्रयोग करे और किस परिस्थिति में कौन सा प्रिंसिपल हमें उपयोग करनी चाहिए, समझ नहीं आई। इसलिए ज्ञान का 6 अंग है। ज्ञान का 6 अंगों में से एक अंग ये भी है कि व्यक्ति को ये पता चलेगा कि किस समय काल परिस्थिति के अनुसार कौन सा सिद्धांत को किस समय कैसे प्रयोग करे। ये ज्ञान का अंग है। ज्ञान होने का मतलब ये आना चाहिए। अगर ये नहीं आ रहे, कंफ्यूज्ड है व्यक्ति, कंफ्यूज, जैसे पता नहीं चल रहा है कि किस समय पे क्या डिसीशन लेना चाहिए, क्या किस प्रकार से सोचना चाहिए, किस सिद्धांत को अप्लाई करना चाहिए, देन इसका मतलब वो व्यक्ति को केवल इंफॉर्मेशन है, ज्ञान नहीं है। और ज्ञान इसलिए नहीं है क्योंकि वो ईर्ष्यालु है, ईर्ष्यालु होने के कारण कृतज्ञ नहीं है। कृतज्ञ जो व्यक्ति नहीं होते हैं, फिर उस उनके हृदय में किसी भी प्रकार का ज्ञान टिकता नहीं है, उदाहरण नहीं कर सकते। ज्ञान का इंटरकसी को प्रैक्टिकल एप्लीकेशन समझ नहीं पाएगा।
तभी इस प्रकार की इच्छा भी नहीं होता है। जो ईर्ष्या है, ईर्ष्या की वजह से जो है आशा भी नहीं उठता है, जो इच्छा ईगरनेस भी नहीं आता है सेवा करने का, या क्या कहते हैं सेवा करने का, दर्शन करने का, देखने का इच्छा भी नहीं होता है ईर्ष्या के कारण। तो तभी यहाँ पे गजेंद्र इस प्रकार का अनर्थों से, अभद्रों से रहित होने के कारण उनके हृदय में इस प्रकार का ईगरनेस है, एंड इस प्रकार की ईगरनेस होने के कारण ऐसा विषम परिस्थितियों को भी वो एक मौका के रूप में देख रहे हैं, एंड ही इज एबल टू रेंडर सर्विस इवन इन सच ए सिचुएशन। ऐसा विषम परिस्थितियों में भी एक मौका के रूप में देखने के कारण वो अपना सेवा जारी रखता है। ये तो ऐसा परिस्थितियों में सेवा जारी रखना बहुत कठिन है, बहुत कठिन है। देखिए मतलब गजेंद्र को मतलब किस हद तक पहुंचने के बाद भी परीक्षाएं खत्म नहीं हो रही। इन द लास्ट मोमेंट हमें एग्जाम देते रहना ही होगा। इन द लास्ट मोमेंट वी विल बी टेस्टेड ऑन एंड ऑन एंड ऑन एंड ऑन, हमेशा हमारा परीक्षा लिया जाएंगे बार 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 बार। और परीक्षाओं को पास करने के यही तरीका है कि हमें इस प्रकार से एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखना होगा। अच्छा, मैं अगर इस परीक्षा को पास करूँगा तो मैं आगे बढ़ पाऊंगा। अगर भगवान को पूछेंगे कि अगर भगवान क्यों आपने मेरा जीवन में ऐसा परिस्थिति दे दिया कि हमें ही मिला कि आपको, आप क्या मैंने ऐसा कर दिया जिसकी वजह से आप मेरे जीवन में ऐसा ऐसा परिस्थिति को दे रहे हैं, तो इस प्रकार से पहुँचेंगे तो फिर कुछ नहीं होने वाले। तो इसलिए हमें इस प्रकार से अपॉर्चुनिटी की तरह देखना है। एंड उस श्लोक को जो श्लोक प्रभुपाद यहाँ पे कोट कर रहे, तत्तेन तुम पास से पिछवाना मुंजाने ये बात कृतम विपाक, इस श्लोक में भी बताए जा रहे हैं कि व्यक्ति जब उनके जीवन में किसी प्रकार की विषम परिस्थिति आता है उसे कैसे देखना है, किस प्रकार से डील करना है, यहाँ पर बता रहे हैं ब्रह्मा जी, बता रहे हैं ब्रह्मा जी बता रहे हैं कि तत्तेनो तम्पा, वैसा विषम परिस्थितियों को हम अपने जीवन में भगवान की असीम कृपा के रूप में हमें देखना चाहिए। असीम तत्ते अनुकंपा, अनुकंपा मतलब वैसा कंपा ही कृपा है, अनुकंपा मतलब असीम कृपा है, वैसा असीम कृपा के रूप में देखना चाहिए। और वैसा असीम कृपा के रूप में देखना कब हो पाएगी कि जब आप समझ पाएंगे कि ये जो कुछ भी मेरे साथ हो रहे हैं वो है, जैसा हम इस सॉन्ग में गा रहे थे ना, अपना कर्म भूल जाए शमन, मेरे ही कर्मों की वजह से मुझे इस प्रकार का दुस्थिति प्राप्त हो रहे हैं, और वैसा दुस्थिति मुझे अब मेरे ही कर्मों की वजह से प्राप्त हो रहे हैं। एक बार सदान भी अपने प्रवचन बता रहे थे कि इस प्रकार से जब व्यक्ति के जीवन में इस प्रकार से परिस्थिति आता है उनको ये समझना चाहिए कि एक न एक दिन तो मुझे इस प्रकार की चीज़ों से जेलना ही है, तो बेहतर है कि आज ही ये सारा चीज निकल जाए, आज निकल जा रहा है ना, क्योंकि अपने कर्मों की वजह से जो मिलना है वो मिल रहे हैं, तो आज ऐसा हो गया कि आज ये चीज निकल जाए, कट गया कर्म तो कट गया तो मैं और फ्री हो गया ना, अब ये कर्म का बोझ मेरे ऊपर नहीं रहा। जब इस प्रकार से हम समझेंगे इसके पीछे चीज भावों को, देन फिर हमें भगवान की कृपा के रूप में देख सकते हैं, क्योंकि भगवान भी एक प्रवचन ये भी बता रहे थे कि भगवान भी ऐसा करते हैं भक्तों के साथ, भगवान भी बहुत आतुर रहते भक्तों को अपने धाम में वापस ले जाने के लिए, इसलिए भगवान करते क्या है कि उनका कर्म जल्दी जल्दी निकाल देते हैं,
फटाफट फटाफट कदम कर दें, ताकि अकाउंट खाली कर देंगे तो जल्दी व्यक्ति वापस आ जाएगा, इसलिए उनका कर्म जो है जल्दी जल्दी काटने के लिए उनका एक कार्मिक रिएक्शन जो कुछ भी है जल्दी जल्दी दे देते हैं, ताकि काम खत्म हो जाएगा और जल्दी वापस आएगा व्यक्ति। तो इस प्रकार से इसलिए कई बार भक्तों के जीवन में इस प्रकार का विषम परिस्थिति एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक आ जाएगी, वो भी जल्दी जल्दी आ जाएगी। पहले से ये भी सतर्क रहना होगा, प्रिपेयर रहना होगा, ऐसे ये ऐसा होने ही वाला है। अगर नहीं हो रहे तो कुछ प्रॉब्लम है, अगर हमारा जीवन बिल्कुल सादा सीधा बिना कोई परेशानी के भक्ति में आने के बाद चल रहा है, इसका मतलब कहीं कुछ गड़बड़ चल रही है। अगर इस प्रकार की परिस्थितियां आ रही है देन इसका मतलब ठीक ठाक हो रहा है, ठीक ठाक हो रहा है। इसका मतलब यही यही कि आपको कभी एग्जामिनेशन का पेपर दिया ही नहीं जा रहे, तो इसका मतलब आप सालों साल तक वही दूसरा क्लास तीसरा क्लास में ही रहेंगे, क्योंकि चौथा क्लास में जाने का एग्जाम पेपर दिया नहीं है। फिर आप कहेंगे जब एग्जामिनेशन पेपर दी जाएगा आप कहेंगे टीचर साहब मैंने सही से प्रिपेयर नहीं किया, आप ले लीजिए एग्जाम पेपर वापस, देन फिर एक और साल आपको रुक जाएगा, एक और साल दोबारा वही क्लास में पढ़ना पड़ेगा। इसलिए हमें एक कमजोर विद्यार्थी नहीं बनना चाहिए, हमें पहले से ही तैयारी करना चाहिए, समझना चाहिए कि अच्छा एग्जाम आने वाली है। बट प्रॉब्लम यही है कि एग्जामिनेशन डेट पहले से पता नहीं चलता, बस एग्जामिनेशन डेट पहले से पता नहीं चलता है, बाकी सारा कुछ प्रिपरेशन करने का सारा इंतजाम तो शास्त्र में है। अगर शास्त्र और श्रवण सही से करेंगे तो एग्जामिनेशन के लिए पहले से सही ढंग से प्रिपेयर कर सकते हैं, एंड जब भी एग्जामिनेशन आएगी सही ढंग से हम दे सकते हैं। बट एग्जाम देने से डर जाएंगे देन तक आगे नहीं बढ़ पाएंगे, तो इन चीज़ों को समझना चाहिए। इसलिए वैसा व्यक्ति जो है, वैसा विद्यार्थी जो कि अपने आप को इस प्रकार से तैयारी रखते हैं, वो एग्जामिनेशन को अपने मतलब अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए एक मौका की तरह देखेगा ना। He will see examination as an opportunity to go to the higher class, एक हायर क्लास जाने के एक मौका के रूप में देखेगा, जिस प्रकार से यहाँ पे गजेंद्र उसे एक मौका के रूप में देख पा रहे हैं, या अपना भक्ति को प्रूव करने का भी एक मौका है इस प्रकार का परिस्थिति, और अपने आप को जांचने के लिए भी एक मौका है। यस वेयर डू आई स्टैंड इन माय भक्ति, क्योंकि वैसा तो सभी को लगता है लग सकता है कि अच्छा मेरा सब ठीक ठाक हो रहा है, मेरा पढ़ाई वढ़ाई सब कुछ ठीक ठाक हो रहा है, भागवत मंत्र समझ में आ रहे हैं, और मैं सेवा ढाई सही ढंग से कर रहा हूँ, सब कुछ ठीक ठाक हो रहा है। पर जब ऐसा परिस्थिति आएगी तभी तो पता चलेगा कि हम कितना पानी कितना दूध है ना। ऐसा परिस्थिति जो है हमें हम पानी को पानी दूध का दूध कर देगी, फिर पता चल जाएगी हम कितना पानी में कितना दूध में है ना। इस प्रकार से ऐसा परिस्थिति हमें अपने आप को देखने के लिए भी काम आती है, अपने आप को देखने के लिए भी काम आती है। इसलिए हमें इन सारा चीज़ों को समझते हुए पहले से ही अगर प्रिपेयर रहेंगे तो ऐसा परिस्थिति उनको हम केवल एक अपॉर्चुनिटी के रूप में ही देखेंगे, जिस प्रकार से गजेंद्र यहाँ पे देख के, और वैसा परिस्थितियों में भी वो अपना सेवा को जारी रख पा रहे। अगर व्यक्ति टेंशन में आके पेन हिलाना बंद कर देंगे एग्जामिनेशन पेपर में, तो फिर क्या लिखेंगे क्या मार्क्स है ना। तो उसी प्रकार से अगर हम फिर अपना ऐसा विषम परिस्थितियों में पेन से लिखना बंद नहीं करना होगा, इसको मतलब ये कि अपना सेवा बंद नहीं करना होगा, सेवा जारी रखना होगा, तभी एग्जाम पास करेंगे ना, लिखेंगे तब तो एग्जाम पास करेंगे। अगर पेन से लिखना ही बंद कर देंगे तो फिर एग्जाम पास ही नहीं होगी। तो उसी प्रकार यहाँ पे भी गजेंद्र उसी प्रकार से जितना भी जो कुछ भी सेवा उनसे हो पाए केवल वैसा परिस्थिति में वो केवल एक फूल को उठा के दे पाए थे, तो फिर वही उन्होंने किया, वही उन्होंने किया और प्रार्थनाएं किए।
और जैसा हम सेवा करने का प्रयास करते हैं तुरंत भगवान बता बोलते हैं ददानुभूति योगम सब, तुरंत उनको पिछला जन्म में याद किया, वो प्रार्थना याद आ गई, भगवान ने याद दिला दिया इंद्रधनुष की जन्म जो कि उन्होंने प्रार्थना सीखा वो सारे प्रार्थना याद आ गई, फिर चलो तुम प्रार्थना ही बोलने लगे। उस प्रकार से बुद्धि भगवान देंगे अगर हम अपना प्रयास जारी रखेंगे तो, अगर प्रयास ही जारी नहीं रखेंगे तो इनका कोई कुछ नहीं होने वाला है। तो इसलिए ये चीज हम इस श्लोक से समझ सकते हैं। एंड जैसा हम यहाँ पे बता रहे अपॉर्चुनिटी वो देख पाएगा जो जिनके अंदर ग्रेटिट्यूड है, जो जिनके अंदर जिनके अंदर ग्रेटिट्यूड होगी कि जिनके अंदर ईगरनेस है, ईगरनेस है, इसका लिंक्ड है, लिंक्ड है। एंड भगवान बताते हैं कि ईगरनेस का मतलब है कि भगवान को प्राप्त करने का इच्छा है। और कई बार लोग कहते हैं प्रभु मेरी इच्छा ही नहीं होता है, इसलिए भगवान भगवद गीता 12.9 बताते हैं कि अगर जिस व्यक्ति को मुझे प्राप्त करने की इच्छा नहीं है, मुझे प्राप्त करने की इच्छा ही नहीं है तो उनको क्या करना चाहिए। और वहां भगवान बताते हैं कि उनको भक्ति का रूल्स एंड रेगुलेशंस को पालन करना चाहिए। अगर वो भक्ति का नियमों को सही ढंग से पालन करते जाएगा तो उनके अंदर भगवान को प्राप्त करने की इच्छा जागृत होना ही चाहिए, होना ही चाहिए। या दूसरे वचनों में हम ऐसा भी कह सकते हैं, अगर जो व्यक्ति जिस व्यक्ति के अंदर इस प्रकार की इच्छा ही जागृत नहीं हो रहे हैं, इसका मतलब वो भक्ति का नियमों को सही ढंग से पालन ही नहीं कर रहे हैं। इसका मतलब वो भक्ति का नियमों को सही ढंग से पालन नहीं कर रहे हैं, और पालन करेंगे तो इच्छा जागृत होनी चाहिए। इच्छा जागृत होने का मतलब ग्रैटिट्यूड होना चाहिए, भगवान की इच्छा जागृत होने का मतलब, इच्छा होने का सिम्टम यही है कि वो व्यक्ति ग्रेटफुल होगा, ग्रेटफुल होगा। अगर ग्रेटफुल नहीं है तो केवल इच्छा केवल सुपरफिशियल लेवल पे है, एक मेंटल हैलोसिनेशन है, उनको लग रहा है कि कुछ इच्छा मेरे अंदर है, बट हैलोसिनेशन है। और इच्छा इसलिए नहीं है क्योंकि वो भक्ति सही से नहीं कर रहे, भक्ति सही से नहीं कर रहे हैं तो कृतज्ञता इसलिए नहीं होता है उस वैसे व्यक्तियों जैसे लोगों के हृदय में। कृतज्ञता है या नहीं कैसे पता चलता है कि वो व्यक्ति सेवा नहीं कर पाएगा, सेवा सही से नहीं कर पाएगा, सही से रिस्पेक्ट नहीं दे पाएगा, सही से रिस्पेक्ट नहीं दे पाएगा और सही से सेवा नहीं कर पाएगा, और सही सदाचार को पालन करने में उनको बहुत दिक्कत हो जाएगी, सही सदाचार को पालन करने में बहुत दिक्कत हो जाएगी, उनकी इच्छा ही नहीं है, तो कृतज्ञता नहीं है, तो इसलिए ये सारा चीज उनको करना बहुत कठिनाई कठिन पड़ता है। उन चीजों को अगर हम ध्यान रखेंगे भक्ति का नीति नियमों को, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम हम भक्ति का नियमों पे हम कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, ठीक है इतना तो चलता है, बार बार प्रणाम क्या करें, प्रभु जी को तो हर रोज देखता ही हूँ, हर रोज देखता हूँ प्रणाम क्या इतना क्या तो मंदिर में आते वक्त भी हमें लग सकता है तो, इतना क्या बहुत हो गया कि हम मतलब मंदिर घर पे ही है जिस घर में रह रहे हैं तो फिर बार बार जब भी हम आएंगे प्रणाम क्या करेंगे,
जब ऐसे सदाचार का प्रिंसिपल्स कॉम्प्रोमाइज करेंगे देन भक्ति का नियमों को आप कॉम्प्रोमाइज कर रहे, इसलिए वो ईगरनेस जागृत नहीं होता है जो भगवान कह रहे हैं. इफ यू वांट टू डेवलप द डिजायर टू अटेन मी देन यू हैव टू फॉलो द प्रिंसिपल्स ऑफ डिवोशनल सर्विस. ईगरनेस नहीं है इसका मतलब हम भक्ति का नियमों को कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं. भक्ति के नियम को कॉम्प्रोमाइज करने क्योंकि हम जनरली भक्ति को वही मानते हैं कि ठीक है हमें भागवत पढ़ लिया, अच्छा हमने श्रवण कर लिया, हमने जप कर लिया, हो गया भक्ति, हाँ हो गया. बट यही नहीं, बात हर चीज भक्ति में आता है. लेकिन मतलब मैं ये मुझे रिसेंटली ऐसा लगा कि रघुनाथ दास गोस्वामी जब मैं दिनचर्या पढ़ रहा था, रघुनाथ दास गोस्वामी जो है अपने दिनचर्या में कई चीजें उन्होंने प्रोट किया है. वो प्रतिदिन 1000 बार भगवान को प्रणाम करते थे और 2000 बार वैष्णव को प्रणाम करते थे और 64 माला करते थे और 64 माला करते थे. उस मतलब वैसे तो कई एक जगह तो मैंने सुना था 2 लाख नाम करते थे, बट उस जगह तो महाराज लिखते हैं कि 1 लाख नाम. एंड फिर साथ ही साथ वो विग्रह पूजा किया करते थे. एंड इसी प्रकार से उनके जीवन में कई कई ऐसा चीज था. अगर केवल एक ही चीज करने से सारा काम खत्म है देन सर कोई बात नहीं. देन प्रणाम मुझे तब लगा था कि अच्छा प्रणाम करना भी इतना महत्वपूर्ण है कि रघुनाथ दास गोस्वामी अपने दिनचर्या में उनको इंक्लूड कर दिए, जिसको जिसे हम इतना लाइटली लेते हैं. इस प्रकार से हमें जब सदाचार का हम कॉम्प्रोमाइज करेंगे तब ये सारा प्रॉब्लम होता है. जैसे मैंने लास्ट टाइम भी जैसे मैंने बताया, जब सदाचार कॉम्प्रोमाइज करेंगे तब भी पूरा प्रवचन यही बता रहा था. तो फैमिली आती ब्रीफ कंटेंट, ब्रीफ कंटेंट के बारे में जब सदाचार को कॉम्प्रोमाइज की जाती है तब फैमिलियरिटी बढ़ता है. जब फैमिलियरिटी बढ़ता है then that turns into hatred and contempt and enviousness, jealousy, then सारा problems आ जाता है. जब सदाचार को पालन सही ढंग से करते हैं then फिर हम निश्चिंत रह सकते हैं. क्योंकि problem देखिए problem कभी भी वैसे अपने आप से उठता नहीं है. कहीं पे हमने कुछ ना कुछ गलती किया है जिसकी वजह से problem आ रहा है, नहीं तो प्रॉब्लम क्यों आएगी. अगर भक्ति सही से करेंगे तो प्रॉब्लम आना ही नहीं चाहिए, बल्कि जो प्रॉब्लम है वो खत्म हो जाना चाहिए. प्रॉब्लम आ रहे हैं इसका मतलब कहीं ना कहीं भक्ति में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हम कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ कर रहे हैं. नहीं तो आना नहीं चाहिए भक्ति में प्रॉब्लम. तो इसलिए इन चीजों को हमें ध्यान में रखना चाहिए. वैष्णव के साथ वैष्णव सदाचार हमें सीखना चाहिए. वैष्णव सदाचार होता क्या है, वैष्णव के साथ हम कैसे व्यवहार करें, वैष्णव के साथ कैसे व्यवहार करें, उनके प्रेजेंस में हम किस प्रकार से व्यवहार करनी चाहिए, कैसे बोलना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये सब कुछ सीखना चाहिए. जब हम ये सारा कुछ सीखेंगे एंड इन चीज़ों को पालन करेंगे तब फिर जो फ्यूचर में आने वाले प्रॉब्लम तो सारा कुछ नहीं आए. जब इन प्रिंसिपल्स को हम कॉम्प्रोमाइज करेंगे तो प्रॉब्लम इसलिए सबसे पहला इसको बताया जाता है सदाचार के बिना संगति नहीं होता. सदाचार सीखेंगे तब संगति होगा, सदाचार सीखेंगे नहीं तो संगति में अपराध होगा. सदाचार सीखेंगे नहीं संगति में अपराधी होगा, क्योंकि पता ही नहीं है किनके साथ कैसे व्यवहार करें, क्योंकि सभी लोगों के साथ किस प्रकार से व्यवहार करें सारा शास्त्रों में इतना क्लियरली पता ही नहीं है. एक कनिष्ठ अधिकारी के साथ कैसे व्यवहार किया, अपने जूनियर के साथ कैसे व्यवहार करें, इक्वल के साथ कैसे व्यवहार करें, सीनियर के साथ व्यवहार कैसे करें, ये सारा भक्ति का नियम है. भक्ति का नियम है जिसे पालन करने से इच्छा जागृत हो, इच्छा जागृत होने से कृतज्ञता रहेगा, कृतज्ञता होने से सेवा जारी रख पाएंगे. तो ये
सारे इस प्रकार से लिंक है। इन चीजों को समझना चाहिए। इस शास्त्र में बताया जाता है कि वैष्णवों को हम जैसा हम पढ़ रहे थे कि जिस प्रकार का नियम एक श्री विग्रह के सामने लागू है बिल्कुल ठीक ठाक लगभग उसी प्रकार का नियम एक वैष्णव के साथ ही लागू है। तो वैष्णव के साथ भी लागू है। इस उदाहरण के लिए जी के सामने कहा जाता है कि किसी को हमने ऊंच आवाज में बोलना नहीं चाहिए, ऊंच आवाज में बोलना नहीं चाहिए, डांटना नहीं चाहिए। उसी प्रकार से वैष्णव के सामने भी हमें इस प्रकार से ऊंचे आवाज में बोलना, डांटना, ये सारा कुछ अपराध माना जाता है। जिस प्रकार से टीटी के सामने ये बताया जाता है कि किसी को हमें आज्ञा नहीं देना चाहिए, आज्ञा नहीं देना चाहिए, तो उसी प्रकार से वैष्णव के सामने हमें किसी को इंस्ट्रक्शंस नहीं देना चाहिए, इंस्ट्रक्शन आदेश नहीं देना चाहिए। इस प्रकार से बताया जाता है कि भगवान के सामने इस प्रकार इंस्ट्रक्शन नहीं देना चाहिए। उसी प्रकार से हमें किसी को सिंह वैष्णव के सामने हम खुद कुछ और चीज़ें, चाहे फिलोसफी भी क्यों ना हो, इंस्ट्रक्शन भी क्यों ना हो, ये सारा देना या करना ये सब कुछ सदाचार के उल्लंघन, मर्यादा उल्लंघन माना जाता है। चेतन चरितामृत पढ़ेंगे तो क्या ग्रंथ है, तो चेतन चरितामृत पढ़ेंगे तो सारा इसी के ऊपर केंद्रित है। वैष्णव सदाचार, वैष्णव के एक वैष्णव एक दूसरे वैष्णव के साथ कैसे डील करना चाहिए। हम तो पढ़ पढ़ के हम तो लगता है कि कैसे चेतन महाप्रभु अपने उदाहरण से दिखाते हैं। चेतन महाप्रभु को जब गुंडीचा मार्जन करना था उन्होंने आज्ञा दिया नहीं, उन्होंने सार्व भट्टाचार्य को, काशी मिश्रा को और गुंडीचा मंदिर जगन्नाथ मंदिर का सुपरिटेंडेंट को बुलाए थे, बुला के उनसे पूछा कि देखो अगर आप लोग अगर हमें परमिशन देंगे तो हम गुंडीचा को मार्जन करना चाहते हैं। तो महाप्रभु किस प्रकार परमिशन लेना है, महाप्रभु क्या परमिशन लेना है, जिनका दर्शन करने के लिए राजा स्वयं उस पूरी का राजा जो है लेटर के ऊपर लेटर, लेटर के ऊपर लेटर भेजने के बावजूद भी चेतन महाप्रभु दर्शन ही नहीं दिया। बार फिर लास्ट में रामानंद राय आके प्रार्थना किया, तब जाके उन्होंने कहा कि ठीक है मैं अपना ऊपरी वस्त्र भेजता हूँ। ऊपरी वस्त्र जो उन्होंने तब चेतन महाप्रभु ने भेजा, तब जाके उनको आलिंगन करके थोड़ा उपशमन हुआ राजा को। और जिस व्यक्ति का दर्शन करने के लिए राजा स्वयं आतुर रह रहे हैं तो वैसा व्यक्ति को इस ऐसा लोगों से परमिशन लेने की क्या जरूरत थी। बट फिर भी बाहर भी चेतन महापुरुष स्वयं सदाचार को पालन करते हैं, सदाचार को पालन करते हैं। उस प्रकार से चेतन महापुरुष नित्यानंद इत्यादि भक्तजन जो है कहीं पे भी मर्यादा उल्लंघन नहीं किया। क्योंकि एक जगह चेतन महापुरुष बताते हैं कि धर्म स्थापन हेतु साधु का व्यवहार, साधु के व्यवहार धर्म की स्थापना करने के लिए होनी चाहिए। अगर कहीं पे भी मर्यादा उल्लंघन शब्द उपयोग करते हैं, मर्यादा उल्लंघन करेंगे फिर वहां पे हम धर्म को खाट रहे हैं। इसलिए कहीं पे मर्यादा उल्लंघन नहीं होना चाहिए। उसके लिए हमें मर्यादा उल्लंघन ना करने के लिए हमें सबसे पहले सीखना तो चाहिए कि मर्यादा होता क्या है, उस प्रकार से हमें व्यवहार करना चाहिए। अगर मर्यादा का हम कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं देन फिर जितने भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं ना, चाहे एक रिलेशनशिप प्रॉब्लम हो, चाहे भगवान के साथ हमारा भगवान प्राप्त करने की इच्छा की प्रॉब्लम हो, चाहे ग्रैटिट्यूड की प्रॉब्लम हो, चाहे इन सारे प्रॉब्लम्स का कारण यही है।
कहीं पे मर्यादा उल्लंघन कर रहे हैं। ये हम अपने व्यवहार को जांचना होगा और उसके क्रम समझना होगा सारी चीजें, तब पता चलेगा कि कहाँ कहाँ मैं गलतियाँ कर रहा हूँ, कहाँ पे मैंने मर्यादा उल्लंघन किया, कहाँ जिस प्रकार से मुझे व्यवहार करना चाहिए उस प्रकार से मुझे व्यवहार नहीं किया, इन सारी चीज़ों के बारे में ठीक है। 8-10 हो गए, 5 मिनट है, तो किसी को प्रश्न पूछना है तो प्रश्न पूछ सकते हैं। ऐसा चाह रहे थे कि सही फिक्स टाइम पे गुरु पूजा हो, 8:15 गुरु पूजा होने के लिए रेगुलरली, इसलिए हम 5 मिनट में जो कुछ भी प्रश्न है तो पूछ सकते हैं। टेस्ट ऑफ प्रॉब्लम्स, सारे प्रॉब्लम्स को टेस्ट ही मान सकते हैं, टेस्ट ही है। टेस्ट को भी इग्नोर नहीं करना है, प्रॉब्लम को भी इग्नोर नहीं करना है। देखिए मतलब वैसे तो मैं अलग अलग से बता रहा हूँ, बट वैसे तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ध्यान में समझता हूँ इन चीज़ों को। प्रॉब्लम आता है जब हम टेस्ट सही से नहीं देते, टेस्ट सही से नहीं दे रहे क्योंकि हम सही से प्रिपेयर नहीं किया। जैसा हमने सही से प्रिपेयर नहीं किया और एग्जामिनेशन दे दिया और फिर एग्जामिनेशन फेल हो गया, फिर प्रॉब्लम हो गया, एग्जामिनेशन फेल होने प्रॉब्लम हो गया, उस प्रकार से हमने जो टेस्ट आया फिर टेस्ट को सही से दिया नहीं, कहीं कॉम्प्रोमाइज कर लिया, सही से इसलिए नहीं दिए, सही से प्रिपरेशन नहीं किया, तो वो प्रॉब्लम बन गया। जितना आसक्ति है उतना प्रॉब्लम है, इसलिए जगह प्रोटा जी पे एक कोट है वृंदावन प्रसाद मोहन वहाँ पे बताते हैं कि मटेरियल हैप्पीनेस इज द सोर्स ऑफ ऑल सफरिंग, क्लास ग्रुप बताते हैं तो उसमें भी कुछ इंस्ट्रक्टिव चीज़ें हो भी सकता है, हो भी सकता है, बट फिर भी जब हम डे टू डे एक्टिविटीज जब भी हम करेंगे तो हमें प्रयास करना चाहिए पीटी से थोड़ा साइड हो कि हम उस उन चीज़ों के बारे में सर्विसेज के बारे में डिस्कस करें या कुछ करें थोड़ा सा, क्योंकि भगवान के सामने इस प्रकार से इंस्ट्रक्टिव होना थोड़ा अपराध की तरह माना जाता है, इसलिए बेस्ट है कि आप थोड़ा सा अलग होकर डिस्कस कर रहे हैं इस प्रकार से, क्योंकि अल्टीमेटली सीनियर को इंस्ट्रक्शन देना ही
पड़ता है, तो सेवाओं के बारे में कुछ बताना ही पड़ता है, फिर वो थोड़ा सा इस प्रकार से मर्यादा का पालन करेंगे तो फिर वो फैमिलियरिटी नहीं आएगी भगवान के साथ। समझ रहे जैसे कि दो लोग कुछ सेटअप कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं तो आपस में तो बोलेंगे कि ये तो मतलब छोटा छोटा चीज फिर ठीक है, आप मतलब वो मोबाइल दे देंगे क्या, वो इंस्ट्रक्शन मारे काम चलेंगे, तो फोन दे दीजिए, इसके लिए आप टेम्पल हॉल के बाहर, ये तो टेम्पल हॉल तो छोटा है, मैडम जाएंगे तो टेम्पल हॉल बड़ा, फिर हमेशा फोन देने के लिए कहने के लिए कौन सी इधर आई, छोटा सा बात बता दी टेम्पल के बाहर गया फिर बता फिर सुन ले क्या समझ जाएगा। फिर अगर इंस्ट्रक्टिव चीज हो रहे तो बेस्ट है कि भगवान का पर्दा कम से कम बंद कर देते हैं। ठीक है, धन्यवाद। श्री श्री वृंदराज भगवत की जय, गोपाल की जय, भगवत प्रेमानंद की जय।